नमस्ते सर, मेरा नाम प्रेम विश्वकर्मा है और मैं ओक्यो कंपनी का ओनर। आपका ओक्यो कंपनी में स्वागत है। और अभी आज आपको हम एयर कंडीशनर के बारे में बताएंगे। हम जो एयर कंडीशनर हम लोग बना रहे हैं और जिसके अंदर हम लोग 1 टन 1.5 टन 2 टन बना रहे हैं और जिसका पूरा पेन इंडिया के अंदर में हम लोग आज की तारीख में डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं। और जो भी कस्टमर्स प्लेन एसी या ओक्यो का एसी जो हमसे लेना चाहता है संपर्क करें। और हमारा इसका जो प्राइस रेंज है सर 22,000 से लेके 45,000 तक की मशीन है हमारे पास डिफरेंट वर्टिकल्स में। और प्राइस और अब डिटेल जानने के लिए हमें संपर्क करें और हमारे दिए हुए नंबर पे।